क्लास ECD-2 टुडे आई इंट्रोड्यूस सब्जेक्ट इंग्लिश। स्टूडेंट्स, आज हम रीड करेंगे पेज नंबर 22 रिव्यू। ठीक है, REVIEW रिव्यू मीन्स दोहराना। मेक MAKE मेक वर्ड्स WORDS वर्ड्स। मेक वर्ड्स विथ WITH विथ the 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 given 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 sound SOUNDS sounds। make words with the given sounds। जो यहाँ पर हमें साउंड्स दिए गए च श थ के, इनके साथ हम क्या बनाएंगे? वर्ड्स बनाएंगे, मीन्स लफ्ज़ बनाएंगे। च के साथ और श के साथ और थ के साथ। च सी फॉर सम वर्ड्स बना रहे हैं। CHAIR चेयर चेयर। च चेयर। श SH शीप। SHEEP शीप। शीप। श के साथ हमने कौन सा वर्ड्स बनाया? शीप। थम THUMB थम। थम। चेयर शीप थम। सेम ही तरीके से यही साउंड्स हम इनमें भी डालेंगे, कंप्लीट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर चॉप चॉप CHOP चॉप। शिप SHIP शिप शिप। थम थिन THIN थिन थिन। चिक CHICK चिक चिक। शॉप SHOP शॉप शॉप। थिंक THINK थिंक थिंक। चिन CHIN चिन चिन। शो SHOW शो शो। थ्री थ्री। स्टूडेंट्स, अब अगेन रिपीट करेंगे। चेयर चॉप चिक चिन। श के सामने क्या आएगा? शीप शिप शॉप शो। थम थिन थिंग थ्री। सेम स्टूडेंट, जैसे कि ये हमने कंप्लीट करने वर्ड्स इनको, इसमें हम च का साउंड पुट करेंगे और यहाँ पर श का, यहाँ पर थ का। अब हम उनकी लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। राइट करना है सेम ही तरीके से। यहाँ पर लिखा गया है चेयर CHAIR चेयर चेयर। उसके बाद हम यहाँ पर राइट करेंगे चॉप। यहाँ पर हम क्या राइट करेंगे? चिक। यहाँ पर हम क्या राइट करेंगे? चिन चिन। अब आ रहे हैं हम श साउंड पे। शीप SHEEP शीप शीप। अब यहाँ पर आएगा शिप शिप। नेक्स्ट अब आएगा शॉप SHOP शॉप शो SHOW शो। अब आ रहे हैं हम थ साउंड पे। थम THUMB थम थम। अब सेम ही तरीके से हम यहाँ पर थिन राइट करेंगे THIN थिन। यहाँ पर हम थिन राइट करेंगे THINK थिंक। यहाँ पर हम थ्री राइट करेंगे THREE थ्री। स्टूडेंट, आज हमने क्या सीखा? वर्ड्स बनाना सीखा साउंड के साथ। च साउंड के साथ, श साउंड के साथ, थ साउंड के साथ। सेम ही वर्ड्स हमें यहाँ पर भी राइट करने हैं। ये आपका होमवर्क है। सेम च के वर्ड्स, श के वर्ड्स यहाँ पर राइट करने हैं और यहाँ पर थ के सेम वर्ड्स जो है ना राइट करने हैं सेम ही तरीके से। आज का हमारा लेसन यही ख़त्म हुआ।